नजर आ रही है आपको, YZ09, बहुत मिनट कंडीशन बाइक है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत पसंद है और अयान भी बहुत पसंद है क्योंकि एक तो ये बिल्कुल हीटअप नहीं होता। ये भी एक और रेड कलर की टूटी, बहुत खूबसूरत। कसमी कौन सा मॉडल है ये 2017 का जेक्सर है। देख रहे हैं मोटर यार्ड 365। आज का ब्लॉग थोड़ा सा डिफरेंट होने लगा है। आज बेसिकली ट्रैक डे है और हम लोग जा रहे हैं आज सारे भाई छोटे ट्रैक पे। तो आज एक राइड कॉल की थी, मेरे कज़न है यार, आप उसका कुछ जानते होंगे, साथ बयान भी हैं। तो आज हम आए कासिम भाई के शोरूम पे हाईकोर्ट रोड और यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी सारे बाइक्स खड़े हैं। सबसे पहले ये रेड कलर की बेटी ने, तो शेख साहब जो है मेरे प्यारे कज़न है माशाल्लाह। तो आज इनकी वजह से हम यहाँ पे बताइए शेख साहब इस बाइक के बारे में। आज हमारे इस बाइक के बारे में क्या सोचते हैं? ब्यूटीज खड़ी है और अंदर ब्यूटी खड़ी है और यहाँ पे भी काफी मेरे पास वर्ड भी नहीं है, माशाल्लाह पूरी दुनिया जानती है इस बाइक को। ऐसे ही है, ठीक है। तो ये कि ये आपको ब्लॉग में इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट ब्लॉग में डिटेल से बताएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि अभी हम राइड पे निकल रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, टाइम बहुत शॉर्ट है, सब उधर कैमरे में टाइम शॉर्ट है। तो ये कि अगली जो लॉग होगा, अगले लॉग में इसका डिटेल रिव्यू करेंगे। ठीक है। तो अभी हम चलते हैं दूसरे बाइक की तरफ फोकस करें, और क्योंकि अब बाइक हम निकलने लगे राइड पे। ठीक है। अच्छा गाइस, ये देखिए सुजुकी की जिक्सर मशीन खड़ी है, बहुत ही खूबसूरत। आज ये भी हमारे साथ राइड पे होगी मशीन, और आप देख सकते हैं कितनी नीट एंड क्लीन ऐसी प्रोटेक्टेड ड्रॉप लगा हुआ है इसके अंदर, फुल सिस्टम जैम्बो ब्रेक्स के साथ है और ABS वाला वर्जन है मेरे ख्याल में ये, और फुल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स है। उसके बाद जो सेकंड बाइक खड़ा हुआ है वो S1000RR है, व्हाइट एंड रेड कलर के अंदर, बहुत ही खूबसूरत बाइक है ये भी, और 2016 या 17 का मॉडल आई गेस। अभी कासिम भी कंफर्म करेंगे कौन सा मॉडल है। इसके पीछे ये कावासाकी खड़ा हुआ है ब्लैक कलर के अंदर, आपको नजर आ रहा है निंजा, इसके ऊपर मेरे ख्याल में रैप हुआ हुआ शायद। और आए यहाँ अंदर आ जाए। अभी रिसेंटली कासिम भाई ने एक नया बाइक लिया है S1000RR M पैकेज, और आते साथ ही उन्होंने दिखाया कासिम भाई ने, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बाइक है। एम पैकेज वाइट ब्लू कलर स्कीम के साथ है। ये जी एक और रेड कलर की ब्यूटी, बहुत खूबसूरत। कासिम भाई कौन सा मॉडल है ये? 2017 का जेक्सर है, और ब्रेम्बो ब्रेक के साथ है कासिम भाई, ABS वगैरह, ट्रैक्शन वगैरह, और एंटी व्हीली, लॉन्च कंट्रोल, गाइस मतलब सारा कुछ इसके अंदर है, जो जो फीचर्स आ रहे हैं। कासिम इसके अंदर ऑटो आता है, ऑटो फ्लिपर, क्विक शिफ्टर ऑटो फ्लिपर, मतलब मेरे ख्याल में अपनी लीग के अंदर सबसे टॉप का बाइक है माशाल्लाह ये। और जिक्सर वैसे भी अपनी आप कह लें कि परफॉर्मेंस की वजह से बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। व्हीली के लिए बेस्ट बाइक है और ट्रैक मशीन है, बहुत लीथल है, बहुत, बट ये है कि राइडर्स को बहुत कॉन्फिडेंस देता है क्योंकि इसके अंदर ऑटो मतलब फ्लिपर है, क्विक शिफ्टर है, तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। एक और बाइक भी आया है, मैं आपको भी दिखाता हूँ, एक सेकंड। हाँ गाइस, एक दूसरा भी एक जिक्सर खड़ा हुआ है ब्लू और ग्रे कलर के अंदर, बहुत ही मिंट कंडीशन में ब्रेम्बो ब्रेक के साथ, बहुत खूबसूरत, बहुत क्लास की मशीन। जिक्सर पर्सनली मुझे खुद भी बहुत बर्न आउट बहुत अच्छा मारता है। और अच्छा, पाकिस्तान के अंदर भी एक इकलौता बाइक है जो इस कलर स्कीम के साथ है, रिस्पेक्ट्स के साथ है, ये वन एंड ओनली इन पाकिस्तान है, और बहुत कमाल का मोटरसाइकिल है। उसके बाद बात करते हैं, ये एक और जिक्सर खड़ा हुआ है और मिलेनियम एडिशन है, 1 मिलियन एडिशन है ये, और बहुत मिंट कंडीशन के अंदर है, बहुत सारा आफ्टर मार्केट सामान लगा हुआ है इसके अंदर, कार्बन फाइबर का काउल लगा हुआ है, और बहुत वही बात है, इसके अंदर आफ्टर मार्केट सामान लगा हुआ है, जैसे क्रैश गार्ड है इसके बॉक्स का, इसके अंदर आपको एग्जॉस्ट नजर आ रहा है, व्हील स्पूल्स नजर आ रहे हैं रेड कलर के, और उसके साथ एक जैसे कि आप लोगों ने यामाहा R15 भी देखा होगा, यामाहा R1M भी देखा होगा, और अगर मैं आपको, मेरे पास एक ऐसी चीज आपको दिखाने के लिए जो R50M है,
और मुझे आज वो बताया यार ने कि जी ये चेक करें आप, ये आपके लिए हमने बाइक जो है ना वो निकाला सामान भी, तो ये इसका भी रिव्यू लेकर आएंगे। साथ ये एक ब्लैक कलर का बहुत ही खूबसूरत बाइक खड़ा हुआ है, कावासाकी 10R और 6R है। तो गाइस ये बहुत ही खूबसूरत कलर का 6R खड़ा हुआ है, जिसके अंदर MGP का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, क्रैश गार्ड्स लगे हुए हैं, कमाल की मशीन है। और आपको पता है 10R वैसी बहुत लीथल है। साथ एक और जिक्सर, मुझे लगता है कासिम भाई की फेवरेट मशीन है जिक्सर, ब्लैक कलर का जिक्सर 1000R खड़ा है। और गाइस ये जो नॉर्मल जिक्सर है उससे थोड़ा सा स्पेशल है, क्योंकि ये 1000RR है, इसको 1000RR भी कहा जाता है और जिक्सर 1000R भी कहते हैं इसको। और ये भी अपनी लीग में बहुत डिफरेंट है, फुल इलेक्ट्रॉनिक्स है, फुल ऑफ आफ्टर मार्केट सामान है, योशीमोरा का इसके अंदर फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है। साथ ये बहुत ही खूबसूरत बड़ा स्टैंड के ऊपर एक BMW की बाइक खड़ी हुई है, S1000। मेरे ख्याल में BMW का मोनो या नाम ही काफी है, और इस बाइक के बारे में जितनी तारीफ करूं मेरे ख्याल में कम है। तो मेरे ख्याल में अभी हम यहाँ से आगे चलेंगे ट्रैक के ऊपर, और आपको आज ट्रैक पे ड्रैग्स भी दिखाएंगे, ट्रैक पे व्हील्स भी दिखाएंगे, और ट्रैक के ऊपर अयान के स्टंट्स भी दिखाएंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा और आपको थोड़ी देर में अयान से ही मिलाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। और गाइस ये एक और ZX 10R ब्लैक कलर में बहुत ही खूबसूरत जबरदस्त किस्म का बाइक है कावासाकी। और मेरी भी शेख साहब से बात हुई थी थोड़ी देर पहले, शेख साहब मुझे ये बता रहे थे कि ड्रैग्स में इससे खूबसूरत मशीन कोई नहीं है, कमाल ये बाइक है। अयान क्या कहना चाहेंगे इस बाइक के बारे में? अमेजिंग मशीन, अमेजिंग मशीन है। और गाइस में टू ब्लेजर्स का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, ये देखें, और व्हील स्कूल लगे हुए हैं, क्रैश गार्ड लगा हुआ है, जीबी रेसिंग के इंजन गार्ड लगे हुए हैं, ब्लैक कलर स्कीम के साथ टैंक पाइप लगा हुआ है। और स्टीयरिंग डैम्पर तो आपको पता है कावासाकी में आते ही आता है, ऑलिंस का डैम्पर है। और निंजा का अपना मीटर है कमाल का, ये निंजा की बेंडिंग देखें आप सीट के ऊपर हुई है। कावासाकी इज अ ब्यूटीफुल मशीन, और जिनके पास है वो बेहतर जानते हैं इस चीज को। तो बाकी ट्रैक पे चलेंगे और आपको दिखाएंगे आज की एक्टिविटी। They don't have to say it, I already know. I've played in fire times before. Whoa, whoa, whoa. I'm aware of the danger you bring to me. And if the fall down is painful, I need to play. But there's something about you, there's something keep pulling me to you. There's something no good, but I want you. There's something about you, and I can't let go.
वक्त हमारे बॉयज जो हैं वो फ्यूलिंग करवा रहे हैं और ये शेख साहब जा रहे हैं। There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. गाइस ये चेक करें, यहाँ से वो पाकिस्तान में इंडिकेशन बुलाते हुए। यार ये हेलमेट पहने कैसे महसूस कर रहे हैं? ये हेलमेट पहने कैसे महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा। लोगों की नजरें मेरे पे